डिलीवरी के बाद आपके पेट का साइज बढ़ जाता है। हमारे यहाँ कहते हैं कि पेट को खासकर कपड़े से बांधना चाहिए या फिर बेल्ट लगाना चाहिए, तभी पेट अंदर जाएगा। और सीधा सोना चाहिए 1 महीने तक। अगर साइड सोएंगे तो पेट उस साइड मोटा हो जाएगा। तो चलिए जानते हैं आज हम इस वीडियो में आपके यहाँ जो बातें बोली जाती हैं उनमें थोड़ा सही है और थोड़ा मैथ गलत है। मैं सिंपल और क्लियर बताती हूँ। डिलीवरी के बाद टमी क्यों बढ़ता है? प्रेगनेंसी में यूटेरस बड़ा हो जाता है, पेट की मसल स्ट्रेच हो जाती है, कभी कभी डियास्टासिस रेक्टी भी होता है, बॉडी में फैट और वाटर रिटेंशन होता है, इसलिए डिलीवरी के बाद टमी नॉर्मल से बड़ा लगता है। ये नॉर्मल है। कपड़े से टाइट बांधना, बेली बाइंडिंग सही या गलत? कपड़े से हमारे यहाँ क्या करते हैं, डिलीवरी के बाद कपड़े से बांधते हैं, कोई कोई बेल्ट भी यूज़ करते हैं। तो उसका क्या नतीजा निकलता है देखिए कि पेट अंदर चला जाता है और बैक सपोर्ट मिलता है और पेट शेप में भी आता है। क्या होता है, 1 महीने तक हम पेट को बेल्ट से या फिर कपड़े से बांधते हैं तो वो अंदर चला जाता है। फिर कुछ दिन के बाद जैसे हमारा वज़न बढ़ता है तो टमी का साइज़ भी बढ़ता है, क्योंकि डिलीवरी के बाद ही नहीं, अक्सर हम जब मोटे होते हैं, हमारा वज़न बढ़ता है तो हमारा पेट भी मोटा होता है। तो ज़्यादा घबराने की बात नहीं है, ये आम है। सिर्फ सीधा सोना ज़रूरी है, ये मैथ है। साइड हमारे यहाँ क्या कहते हैं कि सीधा सोएंगे तो पेट अंदर चला जाएगा, साइड सोएंगे तो पेट जिस साइड सोएंगे उस साइड मोटा हो जाएगा, या फिर एक साइड का मोटा रहेगा। तो डॉक्टर क्या कहते हैं, साइड सोने से पेट एक साइड मोटा नहीं होता है कहते हैं। बॉडी फैट ऐसे शिफ्ट नहीं होता, यानी कि एक साइड सोएंगे तो एक ही साइड ही नहीं चला जाएगा। आप कंफर्टेबल पोजीशन में सो सकती है। साइड स्लीपिंग एक्चुअली कंफर्टेबल होता है, बैक पेन भी कम होता है, ये डॉक्टर कहते हैं। हमारे यहाँ सीधा सोने को कहा जाता है। टमी अंदर लेने के लिए क्या करें? 1 से 2 महीने बाद डॉक्टर की एडवाइस के बाद लाइट एक्सरसाइज, वॉकिंग, पेल्विक एक्सरसाइज, ग्रेजुअली कोर एक्सरसाइज, हेल्दी डाइट, ब्रेस्ट फीडिंग भी फैट लॉस में हेल्प करती है। और क्या है देखिए, कमर को गर्म पानी से और कोयले की आग से सेकते हैं, क्या ये सही है? हमारे यहाँ क्या करते हैं, डिलीवरी के बाद कोयले कोयले को सुलगा के थोड़ी दूर बिठाते हैं कि कोयले की गर्मी कमर को लगे, और जो पेल्विक एरिया है उसको भी गर्मी लगे, प्राइवेट पार्ट को भी सेकते हैं। तो उससे क्या होता है कि जल्दी हील होता है, जल्दी ठीक होता है। लेकिन डॉक्टर यहाँ पे ऐसा नहीं कहते हैं। जिसकी नॉर्मल डिलीवरी है उसको क्या करते हैं, कमर सेकने के लिए और प्राइवेट पार्ट सेकने के लिए कोयले देते हैं। और जिसकी सी सेक्शन डिलीवरी होती है, जिसका ऑपरेशन होता है, उसको हमारे यहाँ कोयले या सेकने के लिए कुछ भी नहीं दिया जाता है। सेकने की क्या वजह है? कमर दर्द में रिलीफ होता है, मसल्स रिलैक्स होती है और ब्लड सर्कुलेशन बेटर होता है, यानी कि जल्दी ठीक होता है, इसीलिए देते हैं। और गर्म पानी भी यूज़ करते हैं, नहाते वक्त गर्म पानी यूज़ करते हैं, प्राइवेट पार्ट धोने के लिए भी और कमर सेकने के लिए भी। कोयले की आग सेकना ध्यान से सेकेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। कोयले की आग दूर से बैठ के सिखाते हैं, बहुत ही ज़्यादा नज़दीक रख के कोयले बिल्कुल भी नहीं सेकना चाहिए, स्किन जलने का भी खतरा रहता है। बेटर ऑप्शन क्या है देखिए, डॉक्टर कहते हैं हॉट वाटर बैग, गर्म पानी लेने की बॉटल, गर्म पानी की बॉटल, हीटिंग पैड, लाइट हीट या कंट्रोल्ड और सेफ होते हैं। और डॉक्टर क्या करते हैं, मेडिसिन भी देते हैं, तो उसका इस्तेमाल से भी आप जल्दी ठीक होते हैं। गर्म पानी क्या है, दर्द के लिए अच्छा है, यानी कि जल्दी हील होता है, पर ज़्यादा हीट या डायरेक्ट आग रिस्क है, यानी कि बहुत ही ज़्यादा जलता हुआ पानी भी ना यूज़ करें और जलते हुए कोयले से भी ज़्यादा नज़दीक जाके ना सेकें, दूर से सेकें। तो ये थे कुछ एडवाइजेस। अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं, खुद से कुछ भी ना करें। थैंक यू।